तो जी अज इंशाल्लाह तुहानू अपना सैटअप दिखाने टूर करवाने ठीक है। पिछले सारे तुम देख सकते हो मेरे दिखाने आए थे। शोर इन्ना कि सुनाई नहीं दिंदा।
ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਹੈ ਗਰਮੀ ਵਾਸਤੇ, ਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਿੰਜਰੇ ਛੱਤ ਤੇ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਕਰਵਾਈ ਦਾ, ਤੇ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਦਰ ਸਾਰੇ। अस्सलाम वालेकुम जी। छत सब तो उतले फ्लोर ते तोते ने अपना सॉरी कबूतर ने, कम से कम कोई 500,000 कबूतर तो होना ही है, बहुत ज़्यादा ने। ते इस थर्डे फ्लोर ते जड़ा ना थर्डे छत ते तोते ने, पिछे देख सकते हो, बड़े आला किस्म के, बड़े आला नस्ल के कबूतर। अच्छा जी। छत पर कबूतर रखे हुए हैं जनाब।